एक ऐसी नदी जिसकी वजह से पूरा रेन फॉरेस्ट टिका हुआ है। कॉन्गो रिवर का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि कॉन्गो रेन फॉरेस्ट आज जो भी है इसी नदी की वजह से है, क्योंकि ये रिवर अफ्रीका की सेकंड लार्जेस्ट रिवर है। ये नदी कॉन्गो फॉरेस्ट से होते हुए जाती है, इसीलिए इसे कॉन्गो रिवर कहते हैं। ये नदी दुनिया की सबसे मिस्टीरियस नदी भी है। ये नदी 4700 किलोमीटर में फैली हुई है, जिसकी वजह से ही कॉन्गो रेन फॉरेस्ट इतना हरा भरा है। और इसकी सबसे मिस्टीरियस बात तो ये है कि इस नदी में कई ऐसे जीव भी रहते हैं जो इस दुनिया में सिर्फ इसी नदी में पाए जाते हैं। असलियत में अगर इसे कॉन्गो रेन फॉरेस्ट की बैकबोन कहा जाए तो कुछ बुरा नहीं होगा। इस रिवर में दुनिया के सबसे खतरनाक स्नेक्स की प्रजातियां भी पाई जाती हैं।